हर हर महादेव दोस्तों। तो आपका स्वागत है आज के ब्लॉग में। टिंची मैडम वट सावित्री की पूजा करवा देती हैं। हम आ जाते हैं स्नो वाइट को खाना देने। उसके बाद लीना सेना को खाना दे दिया जाता है दोस्तों। फिर हम पहुंच जाते हैं अपने पप्पू चमेली कल्लू के पास। पप्पू चमेली कल्लू और उसके बाद छुटकी बच के और उनके बच्चों को खाना दे दिया जाता है। छुटकी और उसके बच्चों को खाना देने के बाद हम आ जाते हैं पार्क वाले बच्चों को खाना देने, क्योंकि काफ़ी लेट हो गया था और काफ़ी धूप भी थी। पार्क वाले बच्चों को जल्दी से खाना दे करके हम आ जाते हैं अपने डब्लू भाई से मिलने। डब्लू भाई के बाद भूरी सेना को खाना दे दिया जाता है दोस्तों। फिर हम पहुंच जाते हैं अपनी कालू टीम के पास। कालू टीम को खाना खिलाने के बाद थोड़ा से इनको कुछ मंचीज़ दी जाती है, निकल लेते